अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुग़ल इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुज़म्मिल हुसैन सुबहानी। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बाज़ का ऐसे होता है कि कोयल जब निकालते हैं फील्ड के अंदर से, ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये इस तरह स्लॉट ख़राब जाते हैं, ठीक है। तो बाद लोगों को मैंने देखा है कि वो इस तरीके से सेट करते हैं कि ये सही तरह बैठते नहीं हैं। तो आज मैं ऐसा एक तरीका आपको बताऊंगा कि ये बिल्कुल सही अपनी जगह पे बैठ जाएंगे, ठीक है, और अंदर से बिल्कुल स्पेस नहीं होगी। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो करना क्या है, चलते हैं आज की वीडियो की जानब। अगर हजरात जो हैं वो छेनी के साथ या थोड़े के साथ इसको ऐसे सीधा करते हैं, तो ये आपने बिल्कुल नहीं करना। अगर आप थोड़े की चोट के साथ या छेनी की तो यानी कि लोहे की मदद से आप इसको सेट करेंगे ना, तो ये बिल्कुल नहीं ठीक होगा। तो आपने करना क्या है, आपके पास एक लकड़ी होनी चाहिए, ठीक है, कोई भी लकड़ी हो आपके पास या चट्टान का पैप हो, तो उसके ऊपर आप जब ऐसे मारेंगे ना, यकीन जानिए देखें ये बिल्कुल अपनी जगह पे सही बैठ जाएगा। मैं बकायदा आपको दिखाता हूँ। जो अंदर स्पेस पैदा होती है ना, वो होती है लोहे की चोट करने से। जब आप लकड़ी की चोट से इस तरह करेंगे ना, तो ये बिल्कुल जो है नीचे बैठ जाएगा। जैसा तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखें ज़रा, ये लकड़ की चोट से ये बिल्कुल स्पेस बंद हो जाती है इसकी। अगर लोहे के साथ चोट देते तो ये उभरना शुरू हो जाती। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।